तो हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है मेरे एक न्यू टेक वीडियो पर। क्योंकि मेरा यूट्यूब चैनल है ज्ञानी बालक, उसमें तो इसमें मैं थोड़ा लेट हो जाता हूँ वीडियो अपलोड करने के लिए। तो मैं इसमें अब से ट्राई करूँगा कि रेगुलर वीडियो अपलोड कर सकूँ। तो आज का जो टॉपिक है वो है मेरा, ये देखिए आप, एक ओल्ड पीसी है, लैपटॉप है मेरा। ये जो है मेरा HP का नोट 2000 है, HP नोटबुक 2000। तो इसमें जो है मेरा 6 GB यानी कि एक 2 GB और एक 4 GB का रैम है। इसमें मैंने एक SSD लगा के रखा है, सेलेरॉन का प्रोसेसर है 1.8 GHz का। तो इसमें मैं और 4 GB का रैम ऐड करने वाला हूँ। तो मैं आज दिखाऊंगा आप लोगों को कि ये जो सेलेरॉन का जो मेरा HP का लैपटॉप है 2000 नोटबुक रैम को इंस्टॉल करता है, जो कि लैपटॉप का है। इसको खोल के मैं आपको आज असेंबल करके दिखाऊंगा कि कैसे इसमें रैम को लगाया। मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है, ये आज ही मुझे डिलीवर हुआ है। इसमें 2 रैम है 4 GB के। एक मैं इसमें लगाऊंगा अपने लैपटॉप में, और एक मेरा जो पीसी है उसमें भी जो है लैपटॉप का ही लगता है। ये डेल का ऑप्टीप्लेक्स है 3020M। उसमें भी आपका जो रैम है वो ये वाला ही लगता है। तो आज इसको चलिए करते हैं अनबॉक्सिंग। बॉक्स को रखते हैं हम साइड में। अच्छा से ये पैक करके दिया हुआ था। देखिए इसमें है हाइनिक्स के 2 रैम है, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है प्रीमियम रैम। तो एक अभी हम लोग अपना लैपटॉप में लगाते हैं, और एक को हम लोग अपना जो पीसी है उसमें भी मैं आपको लगा के एक वीडियो दूंगा, ठीक है। अभी मैं फटाक से इसको अनबॉक्सिंग करके निकालता हूँ। यह है मेरा रैम। मेरा हाइनिक्स का रैम है। इसको मैं फटाक से अभी अपने लैपटॉप में आपको दिखाता हूँ कैसे डालता हूँ। पहले इसको शट डाउन कर देते हैं। मैं आप लोग को शट डाउन करने का भी एक नया तरीका बताता हूँ। पहले हम लोग जानते थे ऑल्ट F4 करने से भी और एंटर करने से भी शट डाउन हो जाता था। लेकिन अगर एंटर नहीं करना है तो आप लोग एक चीज़ कर सकते हैं, वो है जो विंडोज़ X दबा के इसके बाद 2 बार जो है U को प्रेस करिएगा, तो भी आपका जो है विंडोज शट डाउन हो जाएगा। तो मेरा शट डाउन हो गया। देखिए ये कितना फास्ट है, क्योंकि इसमें SSD लगाया है। इसको सबसे पहले हमें इसे पलटना होगा। तो इसके पीछे में देख सकते हैं ये जो बैटरी है, बैटरी को पहले निकालना होगा। मैं क्लोज से आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर एक स्क्रू है, इस स्क्रू को स्क्रू ड्राइवर से आपको पहले खोल लेना होगा, ठीक है। इसको पूरा खोल लेने के बाद या इसको अच्छे से खोल लेना होगा। उसके बाद स्क्रू जैसे ही खुल जाता है इसको हमें यहाँ से निकालना होगा। तो ये वाला स्क्रू अगर खोलते हैं तो यहाँ से हम लोग इसका SSD या फिर इसका जो हार्ड डिस्क को यहाँ से हम लोग निकाल सकेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर SSD लगाया है, इससे एक ये लगाकर। तो देख सकते हैं ये ऊपर में जो है इसका रैम है। इस रैम को मैंने निकाल लिया, जो कि 4 GB का था, और नीचे है एक 2 GB का रैम लगा हुआ। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं। इसे निकाल लिया। तो ये जो पुराना वाला था
इसको मैं बाहर में रखूँ। मेरा जो न्यू रैम है जो अभी अभी आया है, तो इसको मैं अंदर में लगाऊंगा। तो ये देखिए यहाँ पर एक कट बना हुआ है और यहाँ पर भी कट है, तो देखना होगा कि ये कट जहाँ पर है वहीं पर मुझे इसे लगाना है और इसे प्रेस करने से लग जाएगा। मैं फिर से आपको दिखाता हूँ इसे कैसे लगाना है। तो ये भी मेरा हाइनिक्स का ही है 4 GB वाला। तो ये देखिए ये जो कट है यहाँ पर, कट के पास इसको लगाना है, हल्का सा प्रेस करना है इसको अंदर और इसे दबाने से ये जो है लग जाएगा। ये ठीक से बैठा नहीं है, ठीक है। इसको सही से अंदर डालना होगा। ये देखिए इसको जो है इसको अंदर डाल के इसे दबाने से ये जो है अच्छे से इसमें सेट हो गया। सेट होने के बाद इसमें मैं फिर से इसको लगा देता हूँ। इसको हल्का हल्का इसे दबाने से जो है बैठ गया। उसके बाद ये जो स्क्रू है, स्क्रू को टाइट कर देता हूँ मैं। मेरे लैपटॉप में पहले से SSD लगा हुआ था और रैम को अपग्रेड करने से इसकी परफॉर्मेंस और भी बेटर होगी, आई होप सो। इसीलिए मैंने रैम को अपग्रेड किया और ख़ासकर आप लोगों को दिखाने के लिए भी मैंने इस रैम को अपग्रेड किया। तो चलिए देखते हैं। मैंने इसमें रैम लगा दिया है, अब इसे ओपन करके देखते हैं। ऑन हो गया। इसमें जो है अपना पासवर्ड दे दिया, जो ओपन होने लगा, ओपन हो गया है। अब इसको चेक करते हैं कि ये कितना दिखा रहा है। इसको जो टास्क बार है उसमें राइट क्लिक करके फिर ये टास्क मैनेजर जो है उसमें जाना है। यहाँ पर देखिए इसके परफॉर्मेंस में जाना है। तो CPU जो है 100% स्पीड में वर्क कर रहा है। और यहाँ पर मेमोरी आप देख सकते हैं, मेमोरी जो है यहाँ पर 7.9 GB यानी 8 GB दिख रहा है यहाँ पर DDR3, ठीक है। तो ये फुल्ली वर्क करने लगा। स्पीड है 1333 हर्ट्ज का, दोनों स्लॉट में लगा हुआ है। तो ये प्रॉपरली वर्क करने लगा है। तो हम खोलते हैं। क्रोम खुल गया। क्रोम में यूट्यूब खोलते हैं। यूट्यूब भी खुल गया और वर्किंग वेल। तो आप लोग का अगर मेरा ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा, अच्छा लगा, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और साथ में मैं ऊपर में आपको और एक चैनल का लिंक दे देता हूँ जो कि मेरा ब्लॉगिंग वीडियो है यात्री बालक के नाम से, उसको भी आप लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू। मिलते हैं अगले वीडियो पे।